नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र एंड स्वागत है मेरे YouTube चैनल पे। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एरोप्लेन नेविगेशन लाइट्स के बारे में एंड मरीन शिप्स नेविगेशन लाइट्स के बारे में। दोस्तों जो एरोप्लेन इंडस्ट्री है उसको मरीन शिप्स नेविगेशन लाइट को फॉलो करने की जरूरत क्यों पड़ी, तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको सब कुछ डिटेल में बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहे, वीडियो को स्किप ना करें। तो चलो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों 1838 में यूनाइटेड स्टेट को ये महसूस हुआ कि जो समुद्री जहाज हैं उनकी एक्सीडेंट को कम करने के लिए कई टाइप के कलर विजिबिलिटी लाइट की जरूरत है। 1846 में यूनाइटेड किंगडम ने एक रेगुलेशन पास किया कि सी रूट्स को फॉलो करने वाले जो सी वेसल्स है कुछ डिफरेंट कलर की लाइट को कैरी करेंगे। 1848 में यूके ने इस रेगुलेशन को इंटरनेशनली फॉलो करने के लिए एक प्रावधान रखा। दोस्तों 1849 में इन रेगुलेशन को कुछ चेंजेस के साथ यूएस कांग्रेस ने भी एक्सेप्ट कर लिया, जैसे कि सी वेसल्स रेड एंड ग्रीन लाइट को साइड लाइट एंड व्हाइट लाइट को फॉरवर्ड एंड आफ्ट में कैरी करेंगे। दोस्तों 1890 में यूनाइटेड स्टेट ने इसको लेके वॉशिंगटन कॉन्फ्रेंस रूल बनाया और उनको अप्रूव कराया गया, और 1897 में इनको इंटरनेशनली पब्लिश करा दिया गया और समय समय पे जरूरत को देखते हुए रेगुलेशन में सुधार किए गए। दोस्तों इन रेगुलेशन में ये डिसाइड हुआ राइट स्टार बोर्ड साइड ग्रीन लाइट यूज किया जाएगा एंड लेफ्ट पोर्ट साइड रेड लाइट यूज किया जाएगा। तो राइट साइड ग्रीन लाइट एंड लेफ्ट साइड रेड लाइट रखने का कोई एग्जैक्ट रीजन नहीं था, लेकिन मैक्सिमम कंट्रीज जो सी रूट्स को फॉलो करती थी और सी के नजदीक थी वो सभी कंट्रीज राइट साइड सेफ क्लियरेंस रूल मानती थी। लेफ्ट पोर्ट साइड रेड लाइट का मतलब स्टॉप सिग्नल था एंड राइट स्टार बोर्ड साइड ग्रीन लाइट का मतलब था कि राइट साइड क्रॉसिंग सेफ है। दोस्तों नाइट और बैड वेदर में रेड लाइट को आसानी से देखा जा सकता था क्योंकि इसकी जो वेवलेंथ होती है वो बहुत ज्यादा होती है। तो दूसरी तरफ ब्लू लाइट की जगह ग्रीन लाइट को यूज किया गया क्योंकि ग्लास एंड सी वाटर वेपर ब्लू लाइट की वेवलेंथ को कम कर देते थे, जिसकी वजह से इन्हें नाइट और बैड वेदर कंडीशन में पहचानने में बहुत मुश्किल होता था। जबकि ग्रीन लाइट एक नेचुरल लाइट है जो वेवलेंथ स्केल के मिड में आता है। सी के अंदर रेड एंड ग्रीन लाइट के डिफरेंस को आसानी से देखा जा सकता है। फॉरवर्ड एंड आफ्ट में यूज की जाने वाली व्हाइट ब्राइट लाइट का काम रात के समय विजिबिलिटी को इंक्रीज करना था। 1919 के बाद एविएशन इंडस्ट्री में ट्रैफिक बढ़ने लगा था और इसे कंट्रोल करने की जरूरत भी महसूस होने लगी थी। दोस्तों 20वीं शताब्दी के मिड तक आते आते इन्होंने भी समुद्री जहाजों में जो यूज किए जाते हैं नेविगेशन लाइट्स रूल्स उनको यूज करना स्टार्ट कर लिया, क्योंकि जो समुंदर है एंड जो स्काई है इसमें ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है इनके रूल्स में, इसलिए जो कलर विजिबिलिटी लाइट थे इनको चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ी। तो अगर हम सी वेसल्स एंड एरोप्लेन की नेविगेशन लाइट में कंपैरिजन करते हैं तो हम देखते हैं कि जो सी वेसल्स हैं उनमें यूज करने वाले लाइट रेड ग्रीन व्हाइट येलो एंड ब्लू लाइट हैं जो कि यूज किए जाते हैं, बट जो मैक्सिमम यूज किए जाते हैं मोस्टली जो यूज किए जाते हैं वो लाइट रेड ग्रीन और व्हाइट हैं, जिसे कि एयरक्राफ्ट में भी यूज किया जाता है। शिप में यूज होने वाली नेविगेशन लाइट की इंटेंसिटी जो होती है शिप के साइज पे डिपेंड करता है। तो लेफ्ट पोर्ट साइड रेड लाइट की जो विजिबिलिटी होती है वो लॉन्गिट्यूडल एक्सिस से 112.5 डिग्री होती है। दोस्तों स्टारबोर्ड साइड ग्रीन लाइट का एंगल लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस से ये भी 112.5 डिग्री ही होता है। बैक साइड जो व्हाइट लाइट यूज किया जाता है वो लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस से 67.5 डिग्री का लेफ्ट साइड एंड 67.5 डिग्री का राइट साइड एंगल बनाते हैं एंड वो दोनों मिलके 135 डिग्री का टोटल एंगल फ्लैशिंग बनाते हैं। तो वैसे ही एरोप्लेन में भी लेफ्ट पोर्ट साइड जो है वो लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस से 110 डिग्री का एंगल बनाता है एंड राइट साइड भी सेम 110 डिग्री का एंगल बनाता है एंड जो बैक साइड का लाइट है मींस व्हाइट फ्लैशिंग लाइट वो 140 डिग्री एंगल बनाता है। दोस्तों जो एयरक्राफ्ट में यूज करने वाले 3 लाइट्स हैं इनको अगर एक सर्कल में रखा जाता है तो ये भी एक 360 डिग्री का एंगल बनाते हैं जैसे कि शिप में होता है। इसके अलावा शिप में फॉरवर्ड में मास्टर हेड व्हाइट लाइट होता है जिसका एंगल 225 डिग्री होता है। दोस्तों एरोप्लेन में भी सेम फॉरवर्ड में रनवे लैंडिंग टेक ऑफ एंड टैक्सी लाइट होता है। दोस्तों 1996 के बाद से सभी एरोप्लेन में अपर एंड लोअर साइड 360 डिग्री रेड बीकन लाइट को यूज करना कंपलसरी कर दिया गया। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरे नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, धन्यवाद। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में।